हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। मैं हूं रामू प्रसाद और आ गया हूं आपके लिए एक नई वीडियो के साथ में। दोस्तों आज मैं कहीं बाहर आया हुआ था, इसलिए मैंने सोचा कि क्यों ना आज यहीं से आउटडोर में वीडियो शूटिंग करें और आपके लिए नई वीडियो तैयार कर दें। नया मतलब पीछे का लुक आकाश का हो, ठीक है। तो आज की जो प्रॉब्लम है दोस्तों वो सीलिंग फैन की है। जैसा कि आप जानते हैं कि गर्मियों का मौसम चल रहा है, बहुत ज़्यादा इस समय गर्मी पड़ रही है और ऐसे में जब आप पंखे के अंदर आपकी आवाज़ आने लग जाए तो आज मेरे पास सुबह सुबह एक कमेंट आया जिसके अंदर लिखा गया था, सर आपने मुझे रिप्लाई नहीं दिया। तो रिप्लाई में क्या देना था मुझे कि वो कह रहे थे कि सर हमारे पंखे से जो है कि सीलिंग फैन से वो उसके अंदर झटका लेकर के आवाज़ करता है, पंखा हमारा झटका लेकर के आवाज़ करता है, तो उसको हम कैसे ठीक कर सकते हैं जरा बताइए। आपने रिप्लाई नहीं दिया इसका, तो मैंने कहा चलो भाई उसके ऊपर एक वीडियो बना देती, क्योंकि ये प्रॉब्लम बहुत लोगों के घरों के अंदर होगी और इससे बहुत लोग दुखी होंगे, मतलब परेशान होंगे कि सही कैसे हम अपने पंखे की आवाज़। ये तो होते है कि भाई पंखे के अंदर बैरिंग में आवाज़ आ रही है, वो घर घर की आवाज़ है, और एक होता है कि भाई झटके लेकर के आवाज़ कर रही है। तो ये दोनों प्रॉब्लम अलग अलग हैं, दोनों के बारे में आज बात करेंगे और जानेंगे कि अगर हम किसी दुकान पर ले जाते हैं बिजली की इसको ठीक करवाने के लिए तो इसके अंदर आखिर कितना खर्चा आ जाएगा। चलिए दोस्तों फटाफट से वीडियो शुरू कर लेते हैं। अगर पसंद आ जाए तो एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे अगर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और चाहते हैं दोस्तों को मदद मिले तो उनको शेयर भी कर दीजिएगा। तो दोस्तों पंखे यानी कि सीलिंग फैन के अंदर आवाज़ आना और झटका लेकर के आवाज़ आना दो अलग अलग प्रॉब्लम है, ठीक है। एक तो होती है कि पंखे के अंदर आवाज़ आ रही है नॉर्मली, मतलब घर घर कर रहा है या किसी भी तरह की आवाज़ कर रहा है, कटर कटर चिची पिची जो भी मतलब कर रहा है। और एक होता है कि मतलब वो चल रहा है लेकिन जब चलता है तो झटका लेता है, झटका लेता है तो खचर खचर करता है, ठीक है। तो इस तरह की अगर आवाज़ आ रही है तो ये दो प्रॉब्लम होती है। देखिए अगर आपका पंखा सही से चल रहा है, कोई झटका नहीं ले रहा है, लेकिन उसके अंदर गड़गड़ गड़गड़ की आवाज़ आती है तो इसका मतलब ये है कि उसकी बैरिंग खराब है। सीधी सी बात है कि उसका बैरिंग खराब है, बैरिंग या तो टूट गया है या तो उसकी ग्रीस सूख गई है उसके अंदर, ठीक है। तो उसकी बैरिंग अगर आप चेंज करवा लेंगे तो आपके पंखे की आवाज़ ठीक हो जाएगी। लेकिन अगर आपके पंखे के अंदर खचर खचर की आवाज़ आ रही है, ठीक है, खचर खचर करता है और वह झटका लेता है, तो आपके पंखे की आवाज़ बैरिंग बदलने से चेंज नहीं होगी, चाहे आप 100 बैरिंग बदलवा लीजिए उसके अंदर आपको एक मतलब एक तरीका है उसकी, मतलब क्या होता है मैं आपको बताता हूं। देखिए जब आपका पंखा होता है, पंखे के अंदर एक होती है स्टैंपिंग, ठीक है, इतनी बड़ी स्टैंपिंग होती है गोल सी, और एक होता है उससे थोड़ा सा बड़ा यानी कि 1 mm बड़ा होता है, उसका होता है रूटर, ठीक है, जिसके ऊपर की मतलब स्टैंपिंग के अंदर वाइंडिंग की जाती है, कॉइल भरे जाते हैं और रूटर के अंदर आपके केवल रूटर आपका एल्युमिनियम का होता है, एल्युमिनियम उसके अंदर वाइंडिंग उसकी भी होती है लेकिन वह मशीन से की जाती है, एल्युमिनियम उसके अंदर भरा जाता है। अब उसके जब आपके पंखे के अंदर वह रूटर रखा जाएगा, उसके ऊपर जब स्टैंपिंग लगाई जाएगी तब जाकर के आपका पंखा सही दिशा में घूमता है। वो सही दिशा में घूमने के लिए आपको कैपेसिटर लगाने की आवश्यकता पड़ती है, जो कि हम लोग आम लगाते ही हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, कोई अलग बात नहीं है, ठीक है। अब रहेगी बात दोस्तों कि आपका पंखा खचर खचर क्यों करता है, यानी कि खचर खचर मतलब झटके लेकर के क्यों चलता है, झटके लेकर के आवाज़ क्यों करता है। देखिए जो रूटर होता है आपका गोल सा रूटर होता है और जो आपकी जो कि स्टैंपिंग होती है, तो स्टैंपिंग और रूटर दोनों मतलब रखे रहते हैं बिल्कुल करीब करीब, ऐसा लगेगा आपको कि वो मतलब सटा हुआ है, लेकिन उनके अंदर मामूली सा गैप होता है। मान लीजिए कि आप आधा mm 1 mm आप देखिएगा आपके फुट्टे के अंदर या कोई इंची टेप में 1 mm होता है, 1 mm का आधा mm जो होता है उतना गैप उस पंखे के चारों ओर होता है बराबर मात्रा में। अगर वह 1 mm की जगह अगर मतलब मान लीजिए कि हल्का सा हिल गया, इधर से उधर चला गया आपका रूटर है, या तो पंखा आपका गिर गया कहीं नीचे, तो भी आपका पंखा इस तरह से आवाज़ करने लग जाएगा, ठीक है। यानी कि पंखे की अगर सेटिंग सही से नहीं होगी तो भी आपका पंखा इस तरह की झटके लेकर के आवाज़ करने वाली जो प्रॉब्लम है ये आपके पंखे में होने लग जाएगी, ठीक है। चलिए ठीक है, मान लीजिएगा आपके पंखा गिरा नहीं, कहीं से भी कोई खराबी नहीं आई, मतलब किसी ने झटका नहीं लिया, किसी ने चोट नहीं मारी उसके ऊपर, तो उसके अंदर अगर इस तरह की प्रॉब्लम आती है तो कहाँ से आती है दोस्तों, मैं बताऊँ आपको कि उसके अंदर मेन प्रॉब्लम यही है कि अगर रूटर के साथ में जब लगेगा तभी आपके पंखे के अंदर इस तरह से झटके लेकर के आवाज़ आएगी। और रूटर के अंदर स्टैंपिंग लगती है उसका एक कारण और भी होता है, वो होता है बैरिंग।
ये ऐसा नहीं है कि बैरिंग चेंज कर दो तो ठीक हो जाएगा, नहीं, बैरिंग आप वही रहने दीजिए अगर आपकी बैरिंग ठीक है तो। लेकिन झटका लेकर के, केवल झटका लेकर के अगर आपका पंखा आवाज़ कर रहा है और खचर खचर आवाज़ करता है तो उसका आपको करना होगा, उसकी आप देखेंगे जब पंखे को आप खोलेंगे तो पंखा खोलने के बाद में आप देखेंगे जहाँ पर बैरिंग लगी होती है, यानी कि बैरिंग एक तो बॉडी के अंदर फिट होती है और एक होती है उसकी सापट के ऊपर, जो पतला सा सापट होता है उसके ऊपर बैरिंग इस तरह से चढ़ाई जाती है, नीचे से भी और ऊपर से भी, ठीक है। तो इस तरह से बैरिंग चढ़ी होती है, जहाँ पे आपकी बैरिंग लगती है तो आप उसकी सीट देखेंगे इस तरह से, जो सापट होती है, सापट के किनारे वाला हिस्सा जो होता है इसकी सीट देखेंगे, सीट आपको कटी हुई मिलेगी। ध्यान से देखिएगा, हल्का ही कटा होता है, आपको पता भी नहीं चलेगा कई बार तो जब उसके ऊपर आप ऐसे हाथ फेरेंगे तो आपको एक जगह मतलब पीछे साइड में तो आपको मतलब बराबर दिखाई देगा, लेकिन आगे साइड में जब करेंगे तो हल्का सा आपको बारीक सा मतलब कटा हुआ, यानी कि घाट उसमें मतलब नीचे हो करके दिखाई देगा। और जब आप उसके अंदर बैरिंग लगाएंगे, आप 1 नंबर की या 2 नंबर की जो भी बैरिंग आपके पंखे में लगी है उसको आप निकाल के जब ऐसे लगाएंगे तो बड़े आराम से लग जाएगा। ऐसे आराम से नहीं लगना चाहिए बैरिंग आपका थोड़ा फिट आना चाहिए, मतलब ताकि वो हिलाने पर हिले ना, गैप ना रहे उसके अंदर। इसी तरह से आपके ऊपर की जो बैरिंग होती है वो भी ऐसी इस तरह से आपके पंखे के अंदर लगी होती है, अगर वो भी कटी हुई है तो आपका पंखा आपका मतलब इस तरह से आवाज करेगा। अब बात आती है दोस्तों इसको ठीक कैसे करना है। तो ठीक करने के लिए आपको कुछ भी नहीं करना, अगर बैरिंग में आवाज नहीं, बैरिंग आप देख लीजिए, पंखा निकालिए, अगर पंखे से बैरिंग आपकी निकल गई है तो आप उंगली पे रखिए और उसके अंदर ऐसे करके आवाज कीजिए। अगर वो धड़ धड़ करता है तो अब तो आपकी बैरिंग खराब है, ठीक है। लेकिन अगर धड़ धड़ नहीं चल रहा, स्मूथ चल रहा है, ऐसे आपको घुमाने पे, हाथ से घुमाते हैं तो आपको बैरिंग चेंज करने की जरूरत नहीं है उसकी। आप उसको क्या कर सकते हैं कि उसकी ग्रीसिंग कर लीजिए थोड़ी सी, और ग्रीसिंग करने के बाद में आप अपने पंखे के अंदर उसको फिट कर दीजिए। और सापट के जहां पे आपको दिख रहा है ऐसे हाथ फेरने पे कि गड्ढा है, यानी कि सापट वो घिस गई है, कट गई है, जहां जो बैरिंग आपकी लूज है उसको क्या करना है, आपको एक मतलब कोई छेनी ले लेनी है तेज धार की, या तो कोई पंच ले लेना है, सेंटर पंच जिसे कहते हैं, उसको आपको हल्का हल्का उनकी सापट के चारों तरफ हल्का हल्का कट लगा देना है, माने कि उसमें ठोक देना, पंच कर देना है इस तरह से, ठीक है। इस तरह से चारों तरफ से पंच कर देना है। और पंच करने के बाद आप पंखे को, यानी कि आपकी जो बैरिंग है अगर हल्का जब पंच मारेंगे तो जगह जो है थोड़ी सी फूल जाएगी, तो जब फूल जाएगी उसके ऊपर जब बैरिंग लगाएंगे तो बैरिंग आपकी फिट आएगी। फिट आने के बाद में आपके पंखा की आवाज़ जो होगी इस तरह की, चाहे वो ऊपर की बैरिंग हो तो उसके अंदर भी यही करना है, और नीचे की बैरिंग है तो भी उसके अंदर यही करना है, यानी कि सापट है उसके अंदर भी यही करना है आपको पंखे की, ठीक है। तो इस तरह से अगर आप कर देंगे कि आपके पंखे की आवाज़ खत्म हो जाएगी। और हाँ, अगर आपकी पंखे की बैरिंग भी खराब है तो बैरिंग के साथ साथ आपको ये चीज जरूर चेक करना है, जब भी आप बैरिंग चेंज करते हैं अपने पंखे की और आप चाहते हैं कि आपके पंखे के अंदर जो भी आप काम कर रहे हैं उसके अंदर आवाज ना हो, इस तरह की प्रॉब्लम ना हो, तो आपको अपने सीलिंग फैन में ये चीज आपको जरूर चेक करना है। बैरिंग चेंज कर रहे हैं, नया लगा रहे हैं या नहीं लगा रहे हैं, तो भी पंखा खोले हैं तो आप ये बात जरूर देखें कि आपकी सापट कटी हुई तो नहीं है। अगर सापट कटी हुई होगी तो आप 100 बैरिंग चेंज कर देंगे तो भी आपके पंखे की आवाज खत्म नहीं होगी। और अब बताते हैं कि अगर आप दुकान पे ले जाते हैं उसको ठीक करवाने के लिए तो आपको कम से कम उसमें 200 रुपए के आसपास खर्चा आ सकता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो के अंदर आपने जान लिया है कि अगर आपको पंखे के अंदर इस तरह की प्रॉब्लम आ रही है तो आप उसको कैसे ठीक कर सकते हैं, और अगर दुकान पे ले जाते हैं तो उसके अंदर कितना खर्चा आ सकता है। तो दोस्तों, मिलते हैं आपसे आने वाली आगे की और वीडियो के अंदर। तब तक के लिए हमारे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा अगर वीडियो पसंद आई हो, और चाहते हैं दोस्तों को मदद मिले तो उनको शेयर भी कर दीजिएगा। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।